नीलगिरी की ठंडी वादियों में, जहां बादल पहाड़ों को छूते थे और हवा में नीलगिरी के पेड़ों की खुशबू घुली रहती थी, वहीं एक खूबसूरत जंगल बसा था। उस जंगल में दो खास दोस्त रहते थे। एक था रंग बिरंगा नाचता गाता मोर और दूसरा था चंचल बातूनी और हंसमुख तोता। दोनों की दोस्ती पूरे जंगल में मशहूर थी। शुरुआत। खुशियों भरे दिन। सुबह की सुनहरी किरणें जैसे ही पहाड़ों पर गिरती, मोर अपने पंख फैलाकर नाचता और तोता पास की डाल पर बैठकर गाना गाता। तू सबसे अच्छा गाता है, मोर मुस्कुराकर कहता। तोता हंसते हुए जवाब देता, और तू सबसे सुंदर नाचता है। दोनों की हंसी नीलगिरी की वादियों में गूंज जाती। दरार की शुरुआत। एक दिन जंगल में कुछ नए पक्षी आए। उन्होंने मोर को देखा और कहा, वाह, इतना सुंदर पंख, तुम तो जंगल के सबसे खूबसूरत पक्षी हो। मोर के दिल में धीरे धीरे घमंड आ गया। अब वो तोते की तरफ पहले जैसा ध्यान नहीं देता था। एक दिन तोते ने कहा, चल आज फिर साथ गाते हैं। मोर ने हल्की सी नजर डाली और बोला, अब मैं अकेले ही अच्छा लगता हूँ, सब मुझे ही देखने आते हैं। तोते का दिल टूट गया, उसकी आंखें भर आईं, लेकिन उसने कुछ नहीं कहा। दूरी बढ़ती गई। अब दोनों अलग अलग रहने लगे। मोर अकेले नाचता और तोता चुपचाप पेड़ों के बीच खो जाता। नीलगिरी की वही वादियां अब कुछ उदास सी लगने लगी। हाथी की एंट्री। समझदारी का संत। जंगल का सबसे समझदार और शांत जीव था हाथी। उसने दोनों की दूरी देखी और एक दिन दोनों को अपने पास बुलाया। तुम दोनों क्यों दूर हो गए? हाथी ने धीरे से पूछा। तोते की आंखों में आंसू आ गए। मोर चुप खड़ा रहा। हाथी मुस्कुराया और बोला, सुंदरता सिर्फ बाहर नहीं होती, असली सुंदरता दिल में होती है। फिर उसने पास की झील में दोनों को अपना अपना प्रतिबिंब दिखाया। मोर, तेरे पंख सुंदर हैं, लेकिन तेरी दोस्ती उससे भी ज्यादा सुंदर थी। और तोता, तेरी आवाज में जो प्यार है वो किसी भी सुंदरता से बड़ा है। मोर की आंखें झुक गईं। तभी पास के पेड़ से ताड़ी बंदर कूद कर आया। वो पूरी बात सुन रहा था। वो हंसते हुए बोला, अरे, अगर तुम दोनों अलग रहोगे तो मजा कौन देगा मुझे? मोर नाचेगा, तोता गाएगा, तभी तो मेरा जंगल एंटरटेनमेंट पूरा होगा। सब हल्का सा हंस पड़े। मोर धीरे धीरे तोते के पास आया। उसकी आवाज कांप रही थी। मुझे माफ कर दे, मैं अपनी सुंदरता में इतना खो गया कि अपनी सबसे सुंदर चीज, तुझसे दोस्ती, भूल गया। तोते की आंखों से आंसू गिर पड़े। मुझे भी तेरी बहुत याद आई, उसने कहा। दोनों ने एक दूसरे को गले लगा लिया। अगली सुबह फिर से सूरज निकला। फिर से नीलगिरी की वादियां चमक उठी। मोर ने पंख फैलाए और तोता गाने लगा, और इस बार उनकी खुशी पहले से भी ज्यादा सच्ची थी। ताड़ी बंदर पेड़ पर बैठकर ताली बजा रहा था। वाह, अब आया असली मजा। हाथी दूर खड़ा मुस्कुरा